समुंदर इतने डरावने होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। एक ओशन फैक्ट है जो खुद साइंटिस्ट्स को हिला देता है। हमारा समुंदर का 70% हिस्सा ऐसा है जहां आज तक कोई इंसान नहीं गया, लेकिन सबसे ज्यादा डर उस आवाज से है, एक मिस्टीरियस ब्लूप साउंड जो इतनी तेज थी कि पूरी अर्थ के सेंसर्स ने उसे डिटेक्ट किया। पहले लगा ये कोई मेगा क्रीचर है, क्योंकि ये साउंड किसी व्हेल से 1000 गुना ज्यादा पावरफुल था। बाद में साइंटिस्ट्स ने चेक किया और शॉक हो गए। ये साउंड किसी भी नॉन एनिमल से मैच ही नहीं करता। मतलब समुंदर की गहराई में कुछ ऐसा है जिसे हमने कभी देखा ही नहीं।